हेलो मिस्टर राजदीप जी, आप कहाँ पर हैं? आपका फोन की घंटी बहुत ही देर से बज रहा है मिस्टर राजदीप जी। कृपया आप जल्द से जल्द उनसे बात कर लीजिए, वरना आपका फोन कट जाएगा। मिस्टर राजदीप जी, आपका फोन की घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपसे, प्लीज आप उनसे बात कर लीजिए, वरना आपका फोन कट जाएगा। मिस्टर राजदीप सर, प्लीज पिक अप द कॉल।